आपने जेसीबी मशीन को तो देखा ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जेसीबी हमेशा येलो कलर की क्यों होती है? दरअसल जेसीबी इंग्लैंड की एक कंपनी का नाम है जो जेसीबी मशीन बनाती है, और पहले इसका रंग सफेद और लाल हुआ करता था, लेकिन बाद में इसे पीला कर दिया गया। इस पीले रंग की वजह से जेसीबी कंस्ट्रक्शन वाली जगह में आसानी से दिख जाती है, चाहे दिन हो या रात, जिससे लोगों को आसानी से पता चल जाता है कि आगे खुदाई का काम चल रहा है और एक्सीडेंट के चांस भी काफी कम हो जाते हैं।